सर्दी खांसी जुकाम, इन्फ्लुएंजा, H1N1, स्वाइन फ्लू। लेट्स डिस्कस दिस टुडे। क्या आपको ये इन्फेक्शंस हो सकती हैं या हुई हैं? ओके, और इसके क्या कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं और इसको हम कैसे प्रिवेंट करें? अगर आपको फीवर आ रहा है, देयर इज हाई फीवर along with severe body ache, there is running nose, sore throat and sometimes loose motions, then these can be the symptoms for influenza infection. सर्दी खांसी जुकाम बहुत सारे वायरसेस से हो सकता है। उसमें सबसे कॉमन वायरसेस आर यूजुअली इन्फ्लुएंजा वायरसेस एंड इन्फ्लुएंजा इज यूजुअली कॉज्ड बाय इन्फ्लुएंजा ए which includes H1N1 which resulted in the pandemic of swine flu in 2009 and H3N2. Now how do we diagnose it? So अगर किसी को सर्दी खांसी जुकाम है, so it can be diagnosed on the basis of symptoms plus certain tests which includes the PCR. And if there is, when do we give the treatment? So usually depending upon the symptoms, if it is mild symptoms, then we have to give only symptomatic treatment which includes कि आपको एंटी एलर्जिक्स या फिर फीवर के लिए एंटी पैरेटिक ट्रीटमेंट दिया जाए। हर पेशेंट को एंटीवायरल की ज़रूरत नहीं होती है और इन्फ्लुएंजा में एंटीबायोटिक्स यूजुअली नहीं ज़रूरत पड़ती है until there is a secondary bacterial infection. सो एंटीवायरल्स में वी गिव ओसेल्टामावीर। अगर वो यूजुअली 48 आवर्स के अंदर लिया जाए तो इफेक्टिव ज़्यादा होता है, अदरवाइज अप टिल 5 डेज भी उसको हम इस्तेमाल कर सकते हैं, स्टार्ट कर सकते हैं, ताकि जो सिम्टम्स है उसको रिड्यूस किया जा सके। कुछ पेशेंट्स में इन्फ्लुएंजा कैन बी वेरी वेरी लाइफ थ्रेटनिंग। इसके कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं, स्पेशली जिनमें इम्यूनिटी कम होती है, जैसे कि पेशेंट्स हु आर एल्डरली, patients with diabetes, patients with lung diseases including COPD, asthma, heart disease patients, patients with kidney disease, liver disease, patients जैसे कि जिनको कि ट्रांसप्लांट हुआ है, उनमें भी कॉम्प्लिकेशन ज़्यादा हो सकते हैं। प्रेग्नेंट वुमेन में इन्फ्लुएंजा कैन लीड टू कॉम्प्लिकेशंस कि उसमें इट कैन रिजल्ट इन सीवियर लंग कॉम्प्लिकेशंस लाइक ARDS बोलते हैं, जिसमें कि वेंटिलेटर की रिक्वायरमेंट भी हो सकती है और कई बार इसका ब्रेन पे भी इफेक्ट हो सकता है। सो हम इन्फ्लुएंजा को डेफिनेटली प्रिवेंट कर सकते हैं। सो प्रिवेंशन इंक्लूड्स लाइफस्टाइल एंड ऑफ कोर्स देयर इज वैक्सीनेशन। सो लाइफस्टाइल इज वेरी इंपॉर्टेंट। वी नीड टू हैव गुड बैलेंस्ड लाइफस्टाइल with healthy balanced diet along with exercise in our daily routine to increase the immunity. And of course, whenever you're going to crowded places, please wear a mask and also use of hand hygiene, proper hand hygiene with effective use of the solution which is the alcohol based alcohol rub. And vaccination अब हमारे पास में we have effective vaccinations which can prevent the influenza and its complications, and it is very safe, does not result in any fever. It's a single shot which is given in the intramuscular deltoid region में दिया जाता है। कोई side effects नहीं होते हैं इसके usually, and it is once in a year vaccination, and इससे chances of infections reduce significantly, especially इन पेशेंट्स जिनको कि जल्दी सर्दी खांसी जुकाम है या फिर कोई एलर्जी की प्रॉब्लम है या फिर ऑल द रिस्क फैक्टर्स हैं जिसमें भी कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं, उन पेशेंट्स को डेफिनेटली वैक्सीनेशन कंसिडर करना चाहिए। एंड इस वैक्सीनेशन के साथ साथ वी ऑल्सो गिव न्यूमोकोकल वैक्सीनेशन विच प्रिवेंट्स सर्टेन बैक्टीरियल इन्फेक्शंस एज वेल। सो ओवरऑल एक इफेक्टिव लाइफस्टाइल के द्वारा और कुछ वैक्सीन्स के द्वारा वी कैन डेफिनेटली प्रोटेक्ट आवरसेल्फ अगेंस्ट इन्फ्लुएंजा एंड इट्स कॉम्प्लिकेशंस। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और आपको अगर कोई क्वेरी है सो प्लीज आस्क अस इन द कमेंट सेक्शन एज वेल एज यू कैन व्हाट्सएप अस ऑन दिस नंबर। प्लीज लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर। थैंक यू सो मच। दिस इज Dr. Neha Gupta, founder of NG Swastha, and we are
hoping to empower our patients to overcome their infections and lead a healthy, swasth life you deserve. Thank you so much.